अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शेफ़ असद और आज आपके लाया हूँ बहुत ही मज़ेदार से ये चीज़ी चिकन हम बना रहे हैं आप लोगों के लिए सैंडविचेस। और सैंडविचेस प्लेटर बनाएंगे डिफरेंट स्टाइल में। आपने देखा सैंडविचेस हम बनाएंगे, उनकी शेप डिफरेंट करेंगे। और इंग्रेडिएंट्स में आपको चाहिए उबली हुई चिकन, शिमला मिर्च का इस्तेमाल होगा, कॉर्न डालेंगे, उसके साथ हमारे पास चीज़ क्रीम है और उसके साथ हमारे पास जनाब अंडे बॉयल करके उसको चॉप किया हुआ है, नमक, काली मिर्च जाएगा और चिकन पाउडर का इस्तेमाल होगा। बहुत सिंपल सी रेसिपी है। सबसे पहले हमने क्रीम चीज़ लेनी है। ये बॉटल की क्रीम चीज़ आजकल आ रही है और पाकिस्तानी ब्रांड है, अच्छा ब्रांड है, वो आप ले लें। उसमें हमने 2 अदद अंडे मैंने उबाल के और ये देखें बिल्कुल चॉप करके बारीक बारीक वो मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं। और 1 कप के करीब हमने कॉर्न डाल दिए हैं उबले हुए ये कैन के। उसके साथ शिमला मिर्च मैंने तकरीबन आधा कप डाल दी है और 1 कप हम डाल रहे हैं इसमें ये चिकन। ठीक है, चिकन को उबाल करके रेशा करके वो मैंने इसमें ऐड कर दिया है। अब इसमें हम डालेंगे जनाब काली मिर्च। काली मिर्च का इस्तेमाल होगा और काली मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से तकरीबन इसमें 1 चाय की चम्मच के करीब इनफ है। उसके साथ 1 चाय की चम्मच ही जितना आप नमक डालिएगा, लेवल करके, ज़्यादा भर के नहीं डालना। और उसके बाद हम इसमें डालेंगे सैग का ये चिकन पाउडर जो कि सील पैक में आ रहा है, बेहतरीन। उसके ऊपर से आप ये कट करें और आप देखेंगे इसमें ये सीलर है। अब बस इसमें इसे इस्तेमाल कीजिए, उसको सील लॉक कर दीजिए, तो बेहतरीन सा ये फ्लेवर हमारे सैंडविचेस में देगा। और चिकन पाउडर हमने ले लिया सैग का। अब तमाम चीज़ों को खूब अच्छे से हमने इसको मिक्स कर लेना है। अच्छा, अब ये पेस्ट ऐसी है कि आप बना के रख लें, जब आपके बच्चे मांगें या स्कूल गोइंग बच्चे हैं उनके लिए भी दे सकते हैं, या झटपट कोई मेहमान आ गए फटाफट निकाला इस मिक्सचर को और ब्रेड पर लगा के इसको सर्व कर सकते हैं। अच्छा, अब मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर हमने ब्रेड ले ली है। ब्रेड स्लाइस लेके उसके एजेस जो हैं वो हटा लें, ठीक है, क्योंकि एजेस जो हैं वो थोड़े से हार्ड होते हैं तो वो फिर सैंडविचेस में मज़ा नहीं देते। इस तरह से हम सारी की सारी ब्रेड के एजेस जो हैं उसको हम हटा लेंगे और ये एजेस जो हैं इसको आप सुखा लें और इसके ब्रेड क्रम्स बना लें, तो ये आपने ज़ाया नहीं करनी। तो इस तरह से अब हम लेंगे अपना मिक्सचर और उस मिक्सचर को ब्रेड पर लगाएंगे। ठीक है, ब्रेड पर लगा के सबसे पहला जो मैं शेप बनाऊंगा वो हम रखेंगे इसको ओपन। ठीक है, ओपन सैंडविचेस बनाएंगे क्योंकि हम सैंडविच प्लेटर बना रहे हैं, तो इसी एक ही बैटर को डिफरेंट तरह से मैं यूज़ करना बताऊंगा। अब इसको आपने ये देखें 1 बाइट साइज़ आपने इसको कट किया। उसके बाद उसके ऊपर थोड़ी सी प्रेजेंटेशन के लिए खीरा, 1 जैतून और 1 हमने लगा दिया कॉर्न, ताकि उसमें कलर भी ऐड हो जाए और ख़ूबसूरती आ जाए। अच्छा, अब ये जब आप ट्रे या प्लेटर सेट करते हैं तो उसमें ये ख्याल ये रखना है कि एक तरफ जिस तरफ खीरा आपने रखा है सारे सैंडविचेस में उसी तरफ खीरा आए, उसी तरफ जैतून आए और उसी तरफ कॉर्न आए, ताकि ये जो कैनोपीज़ बनती हैं या हम बुफ़े के लिए इस तरह से आप देखते हैं 5 स्टार होटल्स में या रेस्टोरेंट्स में, वो एक तरह की चीज़ें हुई हुई होती हैं, तो वो खूबसूरत इसलिए लगती हैं कि उसका हम ख्याल रखते हैं कि डायरेक्शन एक ही साइड एक तरफ हो। खीरा अगर आड़ा रखा है तो वो सब पे आड़ा ही होगा। ठीक है, तो इस चीज़ का आपने ख्याल रखना है। और ये खूबसूरत सी ट्रे थी मेरे पास, इसके ऊपर मैंने सोचा आज इसको हम सर्व करते हैं और इस सैंडविचेस प्लेटर बनाते हैं। तो ये तो हो गया हमारा एक स्टाइल। अब दूसरा स्टाइल जो है वो अब हम आपके साथ शेयर करें। मैंने इसमें लगाया मेज़ा, उसके ऊपर ब्रेड रखी और अब इसको हम 4 पार्ट में कट कर लेंगे। ठीक है, तो ये भी हमारे पास बाइट साइज़ में, ये देखें हमारे पास कट हो गए। अब इसको भी मैं सेट कर दूंगा अपने दूसरी लाइन इसकी सेट करते हैं, बीच में थोड़ा गैप छोड़ते हैं। अब ये आपकी चॉइस है कि आप किस तरह से प्लेटर को सर्व करते हैं, लेकिन ये बहुत मज़ेदार लगता है। और अब इसी तरह डिफरेंट मैं आपको शेप्स बता रहा हूँ, आप देखते जाइए। ये शेप जो अब मैं बना रहा हूँ ये थोड़ी सी डिफरेंट है ताकि आपकी प्लेटर में वेरिएशन आए। ये देखें, इसको मैंने ट्रायंगल में इस तरह से कट किया और ट्रायंगल में कट करने के बाद इसको अब मैं बीच में जो लाइन बची है उसमें इस तरह से इसको हम स्टैंड कर देंगे, खड़ा कर देंगे। ये देखिए इस तरह से। तो ये हमारी 3 लेयर्स आ गई। अब चौथी लेयर में हम कुछ डिफरेंट करते हैं और वो डिफरेंट क्या है कि हमने मिक्सचर लगाया। ठीक है, अब मिक्सचर के ऊपर आपकी चॉइस है, आप केचप डाल दीजिए या बारबेक्यू। मैंने इस वक्त केचप डाला है और इसको हम बंद करेंगे। अब बंद करने के बाद अगेन इसको अब हम कट करेंगे। अब इसको जो कट करना है वो मैं थोड़ी सी डिफरेंट शेप में कट कर रहा हूँ ताकि हमारे पास वैरायटी आ जाए और शेप चेंज होने से आपका जो प्लेटर है वो भी बहुत अच्छा लगेगा। तो अब इसको मैं सिर्फ और सिर्फ ये देखें फिंगर स्टाइल में इसको कट कर रहा हूँ। फिंगर की तरह से मैंने इसको कट कर लिया और अब इसको भी हम अपने प्लेटर पे रखेंगे
और इसको फिर जो है थोड़ा सा प्रेजेंट करेंगे। ये देखें, इसको मैं इधर लाइन से लगा रहा हूँ और हमारे पास अभी एक 4 टाइप के मैंने आपको बता दिए हैं। ये 4 टाइप हमने रखे और अभी बीच में एक और तरह का आएगा। लेकिन अब इसको थोड़ा सा हम क्या करते हैं केचप के साथ, क्योंकि अंदर केचप लगाया तो ऊपर भी केचप से थोड़ा सा ये इसको डिज़ाइन सा बना देते हैं इस तरह से पेस्ट्री की तरह। और उसके बाद जो है अब यहाँ पर जो हमारे स्क्वायर हैं इसके ऊपर मैं लगा रहा हूँ ये बारबेक्यू सॉस। एक पे हमने केचप लगाया, एक पे हमने बारबेक्यू सॉस लगाया। आप देखेंगे जब खाएंगे इनका दोनों का फ्लेवर बहुत डिफरेंट आ जाएगा। अब यहाँ पे मैंने एक राउंड जो है वो सोचा कि राउंड बना लेते हैं और इसके ऊपर भी अगेन हम अपना बैटर वही है, लेकिन सॉस डिफरेंट लगाने से इसका फ्लेवर बिल्कुल चेंज हो जाता है। और इसके ऊपर भी मैं बारबेक्यू सॉस लगा रहा हूँ। एक में हमने अंदर केचप लगाया था, अब मैंने इसके ऊपर बारबेक्यू सॉस लगाया, कट किया। और अब इसको जब मैं कट करूँगा तो ये देखें, इसको इस तरह से करूँगा ताकि साइड से ये ज़रा ओपन हो जाए और इसी तरह इसको मैं अपने प्लेटर में रखूँगा। तो ये देख रहे हैं कितना खूबसूरत सा हमारे पास प्लेटर जो है सैंडविच प्लेटर तैयार हो रहा है। फिलिंग हमने की है चीज़ की, चिकन की, बहुत ही मज़ेदार सिंपल सी अंडे की, और खाने में बहुत मज़ेदार होते हैं। इसको आपने ज़रूर ट्राई करना है। अब मैंने सोचा इसको थोड़ा सा और गार्निश कर देते हैं, थोड़ा सा चेंज करते हैं। तो ये मैंने खीरा और उसके ऊपर एक जैतून रख दिया, तो ये देखें लुक बिल्कुल चेंज हो जाती है। तो अब ये हमारे पास प्लेटर तैयार है। हमने आपको 1 2 3 4 5 टाइप ऑफ शेप्स मैंने बता दी हैं। फिलिंग एक ही है लेकिन उसमें हमने केचप और बारबेक्यू सॉस के साथ वैरायटी दी है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको आज का ये सैंडविच प्लेटर कैसा लगा, चीज़ी चिकन सैंडविच। और उम्मीद है आप लोगों को बहुत पसंद आएंगे। अपना फ़ीडबैक दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके साथ साथ बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए ताकि तमाम वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। आपने अपना बहुत ख्याल रखना है और दुआओं में मुझे याद रखना है। चैनल को प्रमोट करते रहिए। बहुत शुक्रिया आप सबका देखने के लिए। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।